वेलकम टू माय चैनल टेक7। आज मैं आप सबको बताऊंगा कि लैपटॉप में एसएसडी इंस्टॉल कैसे की जाती है, जो कि लैपटॉप की स्पीड को काफ़ी इंक्रीज़ कर देती है। तो चलिए देखते हैं। और ये मैं कैडी जो है खोल रहा हूँ। ये कैडी में देखिए एक छोटा सा स्क्रू ड्राइवर है और ये कुछ स्क्रूज़ के पैकेट हैं। ये देखिए स्क्रू ड्राइवर है ये छोटा सा, और ये स्क्रू के पैकेट, इसमें 4 स्क्रू हैं जो कि एसएसडी से ही टाइट होगी। ये आपका कैडी है जिसमें एसएसडी लगेगी। ये कैडी का सॉकेट है। ये आपको चारों तरफ से मैं दिखा दूँ। ये देखिए ये कुछ सिल्वर का है, हल्की फॉयल टाइप का है ये। इसी में जो है एसएसडी बैठ जाएगी इस साइड में। और ये मेरे पास देखिए ये है, मेरे पास जेब्रॉनिक्स की 256 GB एसएसडी। मैं इसको खोल लूँ पहले। ये मेरी एसएसडी खुल गई है। ये एसएसडी 256 GB की जेब्रॉनिक्स की है। और भी मार्केट में कई अवेलेबल हैं, जैसे इंटेक्स की है, साइबर एक्स है, काफ़ी कंपनियाँ इतनी टाइम जो है बिक रही हैं। मेरे को जेब्रॉनिक्स सही लगा, मैंने जेब्रॉनिक्स ले ली। अच्छी कंपनी है, यूज़ किया हूँ 5-6 लैपटॉप में, तो बढ़िया परफॉर्मेंस देती हैं। ये इसकी सॉकेट है, इसी से जो है कैडी में जो है ये फिट हो जाएगी। आइए इसको फिट करके देखते हैं। ये कैडी में थोड़ा सा ये स्क्रू में ये फिल्म लगी रहती है, तो इसको निकालना पड़ता है, नहीं तो इसके बिना ये टाइट नहीं होगा। इससे मैं निकाल लेता हूँ पहले इसको। ठीक है, ये निकल गया है। अब मैं अपनी एसएसडी को इसमें जो है लगा दे रहा हूँ। ये एसएसडी लग गई है। अब इसको ये लग गई, और इसमें अब हम 4 नट टाइट करेंगे, स्क्रू टाइट करेंगे। ये है स्क्रू अपना। फाइनली स्क्रू टाइट हो गया है अच्छी तरीके से। ये चारों तरफ से पूरा फिट हो गया है। अब चलिए लैपटॉप खोलते हैं। पहले इसको शट डाउन कर लेते हैं। चार्जर बाहर निकाल देता हूँ। लैपटॉप फ्लिप एंड ओपन। ये तो देखिए जो डीवीडी राइटर का सॉकेट होता है इसी में फंसा होता है, तो इसको जब ये स्क्रू जो है ढीला करेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। ये मैं स्क्रू निकाल दे रहा हूँ पहले। ये देखिए इजीली ये बाहर आ गया है। ये ऐसा तो इसका कवर बाहर निकालना पड़ेगा, क्योंकि ये कवर निकाल के एक कैडी में लगाना पड़ेगा, नहीं तो खाली सा दिखेगा बिना कवर के। तो इसको निकालना ज़रूरी है। बच्चा फंसा हुआ है ये काफ़ी। निडल लेना पड़ेगा, निडल से जो है इसको निकालना पड़ेगा। ये है नीडल।
इस नीडल को जैसे ही मैं पिंच करूँगा इसमें तो ये ऑटोमेटिकली ये बाहर आ जाएगा। ये जब बाहर आएगा तो इसका लॉक मैं प्रेस करके इसको बाहर कर निकाल लूँगा। ये देखिए बाहर आ गया ये डीवीडी राइटर का कोई काम नहीं। डीवीडी राइटर ये कवर है। डीवीडी राइटर से एक चीज़ और निकालना पड़ेगा, जो कि उसका बैक साइड में जो जिसमें स्क्रू फंसता है उसे निकालनी पड़ेगी। ये कवर है इसका, ये कवर मैं लगा दे रहा हूँ पहले इसमें। प्रेस करने पे ये पूरा टाइट हो जाएगा, ये फंस जाएगा इसमें। ये बैठ गया अच्छी तरीके से। अब चलिए हम लोग उसका ये है अपने को निकालना है। इसके बिना ये सही से फंसेगा नहीं लैपटॉप में, तो इसलिए ये ज़रूरी है लगाना। ये है कैडी में इसको लगा देते हैं। 2 स्क्रू है, 2 स्क्रू टाइट करने पड़ेंगे इसको भी। आपको स्क्रू ड्राइवर वगैरह की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है इस चीज़ में, बहुत आराम से हो जा रहा है। देखिए उसी के स्क्रू ड्राइवर जो साथ में निकले हैं उसी से सारा काम हो जा रहा है। तो बहुत ज़्यादा आपको टूल्स वगैरह की ज़रूरत नीड नहीं पड़ने वाली है इसमें। आप चाहो तो अपने से भी कर सकते हो। आई थिंक हर मॉडल में आपको डीवीडी राइटर का स्क्रू एक ही सिंगल मिलेगा, वो आपको खोजना पड़ेगा हर मॉडल में। आप एक स्क्रू इसको खोल लोगे तो ऑटोमेटिकली डीवीडी राइटर बाहर आ जाएगा। और जब डीवीडी राइटर बाहर आ जाए तो आप जो है इस कैडी को, जैसे मैंने अभी बताया है कि रेडी करना है, उस तरीके ही आप रेडी कर लो। ये देखिए लग गया है। ये लगने के बाद अब इस खाली जगह में ये अपने कैडी लगा देंगे यहाँ पर। ये आराम से बैठ गई, इसमें बस प्रेस करना होगा, ये बैठ जाएगी। ये अपना लग गया है। ऐसे यदि लैपटॉप में इसका कवर थोड़ा देखना पड़ेगा, ढीला तो नहीं है। ये देखिए ढीला था ये कवर थोड़ा सा। फाइनली लग गया है हमारे लैपटॉप में से भी। अब हम लोगों को इसमें विंडो इंस्टॉल करनी है, जो कि विंडोज़ 10 इसमें इंस्टॉल करनी पड़ेगी, जो कि SSD खाली रहती है। तो विंडो नया डाल के इसमें तो ये डाल के अपना यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे पास एक पेन ड्राइव कहाँ गई, ये है पेन ड्राइव अपनी। ये विंडो 10 और की बूटेबल पेन ड्राइव है, जिससे मैं इसमें OS इंस्टॉल करूँगा। यही है वो पेन ड्राइव। चलिए फिर OS इंस्टॉल करते हैं इसमें।